हेलो फ्रेंड्स, तो ये है डिस्कवर 125 सीसी DTSI इंजन है, ट्यून स्पार्क वाला। इसमें हम लोग कुछ मॉडिफिकेशन किए हैं टाइमिंग चेन सिस्टम को लेकर। तो अगर आप लोग को भी इसमें टाइमिंग चेन चेंज करके इसका इंजन साउंड को इम्प्रूवमेंट करना है DTSI वाला इंजन में, तो कैसे करेंगे, क्या करेंगे? अगर मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे तो इसके रिगार्डिंग मैं डिटेल वीडियो लाऊंगा, आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। आप लोग का गाड़ी का भी इंजन का साउंड एकदम स्मूथ हो जाएगा। इसको देख सकते हैं, थोड़ा बहुत देख लीजिए। इसमें कुछ चेंज किया गया है, चेन स्पेशल टाइमिंग चेन लगा हुआ है। अगर आप लोग को मॉडिफिकेशन करना है टाइमिंग चेन को और साउंड सिस्टम इम्प्रूवमेंट करना है, स्मूथनेस करना है, तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें फ्रेंड्स।